जब घर में किसी अपने की तबीयत अचानक गंभीर हो जाए तो पूरा परिवार घबरा जाता है। सांस लेने में दिक्कत हो, ऑक्सीजन लेवल लगातार गिर रहा हो या वेंटिलेटर और इमरजेंसी सपोर्ट की जरूरत पड़ जाए, ऐसे समय में सबसे जरूरी होता है बिना देरी सही इलाज शुरू होना। अमृत हॉस्पिटल में ICU, वेंटिलेटर, इमरजेंसी सपोर्ट और ब्लड बैंक जैसी सभी जरूरी सुविधाएं उपलब्ध हैं ताकि आपके अपने को सही समय पर सही इलाज मिल सके। और अमृत हॉस्पिटल में आयुष्मान कार्ड के तहत इलाज की सुविधा बिल्कुल मुफ्त है। और अगर आपके पास आयुष्मान कार्ड नहीं है तो यहाँ उसे बनवाने की सुविधा भी बिल्कुल मुफ्त उपलब्ध है। मुश्किल समय में सही इलाज के साथ सही भरोसा भी बहुत जरूरी होता है। अमृत हॉस्पिटल हर कठिन समय में आपके और आपके परिवार के साथ हमेशा खड़ा है।